हेलो गाइज़, कैसे हैं आप सभी लोग। होप करता हूँ आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो गाइज़ आज हम फ्री साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करने वाले हैं, नो कॉपीराइट। तो गाइज़ हम आपको बताते हैं कि नो कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो सिंपली आपको चले जाना है प्ले स्टोर पे और आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी, फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। सर्च बॉक्स में जाना है और सर्च करना है फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। तो यहाँ पर ये ऐप है, इसको इंस्टॉल करना है। मैंने तो पहले से ही कर रखी है, मैं यूज़ करता हूँ। तो आपको ओपन करना है इसको और यहाँ पर आपको ढेर सारे दिख जाएंगे। कोई भी आप नो कॉपीराइट इंस्टॉल कर अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड का ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। आप उसको नो कॉपीराइट अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। इसको डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं आप। मैं अपनी वीडियो में बहुत सी में करता हूँ। होप करता हूँ आप सभी लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो गाइज़ बस यही था आज के लिए। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर देना गाइज़।